Good morning to all of you. Welcome in my class. We already completed our chapter. Okay, so today we are going to start exercise. So our first question is, tell the full name of the tablet given for anemia. एनीमिया के लिए कौन सी टेबलेट दी जाती है? ठीक है, उसका आपको क्या लिखना है? नेम लिखना है और उसका मतलब फुल नेम आपको बताना है, नेम लिखना है और उसकी मतलब फुल फॉर्म बतानी है। IFS टेबलेट दी जाती है। ठीक है, तो ये जो टैबलेट है IFS, इसका फुल नेम क्या हो गया? आयरन फोलिक एसिड। ठीक है, नेक्स्ट वी हैव इज विच टैबलेट वुड यू टेक फॉर प्रिवेंशन ऑफ वर्म्स। वर्म्स से प्रिवेंट करने के लिए किस टाइप की टैबलेट दी जाती है आपको? एल्बेंडाजोल। ठीक है, तो इस टैबलेट का नेम जो है वो बहुत बार आस्क किया जाता है, पूछा जाता है, तो आपको ये अच्छे से लर्न करना है, एल्बेंडाजोल। नेक्स्ट वी हैव इज व्हाट थिंग्स शुड बी इंक्लूडेड इन डाइट टू ओवरकम, ठीक है, एनीमिया। ठीक है, एनीमिया को ठीक करने के लिए कौन कौन सी चीजें आपको अपनी डाइट में इंक्लूड करनी चाहिए? और शॉर्टेज ऑफ ब्लड, या फिर ब्लड की कमी है आपके अंदर, तो कौन कौन सी चीजें आपको अपनी डाइट में इंक्लूड करनी चाहिए। सो नाउ कौन कौन सी चीजें इंक्लूड करके आप शॉर्टेज ऑफ ब्लड से मतलब एंड एनीमिया से आप खुद को फ्री कर सकते हो? ग्रैन्स, पल्सेस, सीसम, जिसको आप तिल भी बोल सकते हो, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, वॉलनट, गवावा, डेट्स, फिश लीवर, लिमेटा, मौसम्बी एटसेट्रा। ये सारी चीजें आप अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हो। सो दैट शुड बी इंक्लूड, आपको इंक्लूड करना चाहिए, जिससे आप एनीमिया से एंड शॉर्टेज ऑफ ब्लड से प्रोटेक्ट कर सकते हो खुद को। नेक्स्ट वी हैव इज ड्रॉ ए लेवल डायग्राम ऑफ ए ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम। ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का जो लेवल डायग्राम है वो आपको बनाना है। सो ये क्या हो गया? ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम हो गया। ठीक है, तो इसमें काफी सारे पार्ट्स हो गए आपके, लाइक दिस इज पैरोटिड ग्लैंड, पैनक्रियास। ठीक है, तो ये सारे जो ऑर्गन्स है ये आपको इसमें शो करना है और ये डायग्राम आपको इसमें बनाना है। ओके, नाउ नेक्स्ट वी हैव इज our next question is what should we include in our diet, in our food। आपको अपने फूड में क्या इंक्लूड करना चाहिए? एक्सप्लेन थ्रू ए फूड पिरामिड। ठीक है, ये आपको कैसे इंक्लूड मतलब कैसे एक्सप्लेन करना है? फूड पिरामिड बना के। ठीक है, तो अपन ने फूड पिरामिड के बारे में स्टडी किया था। ये क्या हो गया? अपना फूड पिरामिड। ठीक है, तो देखो इसमें आप इसको इस तरह से समझ सकते हो, जो आपको बहुत ज्यादा लार्ज अमाउंट में मतलब अपने फूड में इंक्लूड करना है या फिर बहुत ज्यादा अमाउंट में आपको खाना है, वो कौन कौन सी चीजें हो गई? चपाती, दाल, राइस, दलिया, खीच, पोहा, सूजी। ये सारी चीजें क्या हो गई? जो आपको लार्जेस्ट बहुत ज्यादा अमाउंट में खानी चाहिए। नेक्स्ट वी हैव इज लार्ज अमाउंट में, इट मीन्स इनसे तो कम, ठीक है, बट और सबसे ज्यादा थोड़ी लार्ज अमाउंट में आपको खानी चाहिए। तो ऐसी कौन कौन सी चीज हो गई? स्पिनच, कैरेट, कॉलीफ्लावर, टोमेटो, पोटैटो। ये सारी चीज तो क्या हो गई? वेजिटेबल्स। एंड फ्रूट्स में कौन कौन सी हो गई? एप्पल, बनाना, ग्रेप्स, पपाया, ऑरेंज। ये सारी चीजें आपको लार्ज अमाउंट में इंक्लूड करनी चाहिए। एंड मॉडरेट अमाउंट में, मॉडरेट अमाउंट का मीन क्या हो गया? आपको ज्यादा भी नहीं लेनी है और कम भी नहीं लेनी है। सो इट इज मिल्क, कर्ड, बटर मिल्क, चीज, बटर एटसेट्रा। ये सारे थिंग्स कैसी हो गई? आपको कैसे लेनी है? मॉडरेट अमाउंट में, इट मीन्स ज्यादा भी नहीं लेनी और बहुत कम भी नहीं लेनी। फिश, मीट, नट्स एटसेट्रा। ठीक है, ये क्या होगी? नॉन वेज हो गई एंड ये वेजिटेरियन फूड हो गया। नेक्स्ट, और सबसे कम अमाउंट में आपको क्या लेना चाहिए? घी, ऑयल एंड स्वीट्स। ये आपको बहुत ही कम अमाउंट में खाना चाहिए। ठीक है, और इस टाइप से आप ये जो एरो देख रहे हो, इट मीन्स ये डिक्रीजिंग अमाउंट है फूड की। जो चीज ऊपर है वो आपको कम लेनी चाहिए, जो चीज डाउन साइड है वो आपको बहुत ज्यादा लेनी चाहिए। ओके, नाउ नेक्स्ट वी हैव इज एग्जामिनेशन टाइप क्वेश्चंस। सो फर्स्ट क्वेश्चन इज one of your classmate is experiencing weakness due to lack of iron in his
एंड हर बॉडी। ठीक है, आपकी क्लास में ऐसा मतलब कोई भी है, ठीक है, जो क्या कर रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, आयरन की कमी फील कर रहा है, बहुत ज्यादा वीक फील कर रहा है, ठीक है, तो आप उसको मतलब विच ऑफ दीज फूड आइटम विल यू रिकमेंडेड हिम हर टू ईट, तो आप उसको क्या रिकमेंड करोगे, जो आपको जो भी थिंग्स दी हुई है उनमें से कि आपको इनमें से क्या खाना चाहिए। ठीक है, तो अपन सभी जानते हैं कि जो भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स होती है उनमें आयरन बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, तो आप इनमें से क्या हो गया, ये स्पिनच एंड पोटैटो। ठीक है, तो ये आप उसको एडवाइस कर सकते हो। नेक्स्ट वी हैव इज द डॉक्टर हैज डायग्नोस्ड ब्लड डेफिशिएंसी इन वन ऑफ योर फ्रेंड। डॉक्टर ने आपके किसी फ्रेंड में बताया है कि इसमें क्या है, ब्लड डेफिशिएंसी है। ठीक है, व्हाट विल यू रिकमेंड हिम हर टू ईट फ्रॉम द फॉलोइंग फूड आइटम्स। ठीक है, तो आप उसको क्या रिकमेंड करोगे कि ये जो फॉलोइंग आपको यहाँ पे जो आइटम्स दिए हुए उनमें से आपको क्या खाना है। सो यू कैन रिकमेंड ग्रीन वेजिटेबल्स एंड कैरेट्स। ओके, तो ये सारी चीजें आप उसको बता सकते हो। ठीक है, इनसे क्या होगा, उसकी जो ब्लड की डेफिशिएंसी है वो इंक्रीज मतलब कम हो जाएगी, डेफिशिएंसी कम हो जाएगी और ब्लड जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। नेक्स्ट वी हैव इज फ्रॉम द फॉलोइंग फूड आइटम्स, जो भी फूड आइटम्स आपको यहाँ पे दिए हुए हैं, विच आइटम्स शुड बी कंज्यूम इन लार्जेस्ट अमाउंट, तो इनमें से कौन सा फूड आइटम आपको लार्जेस्ट अमाउंट में लेना है। सो चपाती, दाल एंड राइस, ये आपको लार्जेस्ट अमाउंट में लेना है। नेक्स्ट वी हैव इज आउट ऑफ द फॉलोइंग फूड आइटम, यहाँ पे जो फूड आइटम आपको दिए हुए हैं उनमें से विच आइटम शुड बी कंज्यूम इन लेस अमाउंट, उनमें से कौन सा ऐसा फूड आइटम है जो आपको बहुत ही कम अमाउंट में कंज्यूम करना चाहिए। सो दिस इज घी, स्वीट्स, ऑयल, ये आपको लेस अमाउंट में लेना चाहिए। विच ऑफ दीज फूड आइटम शुड बी कंज्यूम इन मॉडरेट अमाउंट, इनमें से ऐसे कौन से फूड आइटम है जो आपको मॉडरेट अमाउंट में लेना चाहिए। सो दिस इज कर्ड, चीज एंड मीट, ये आपको मॉडरेट अमाउंट में लेना चाहिए। मॉडरेट अमाउंट का मीन क्या हो गया, इट मीन्स आपको ज्यादा भी नहीं लेना और बहुत कम भी नहीं लेना है। ठीक है, I hope you understand. Now your chapter is completed. So thank you.